نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله او كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا اندھیروں سے نکل کے روشنی میں آ گئی دنیا ستے چہروں کا زنگ اترا بجھے چہروں پہ نور آیا ستے چہروں کا زنگ اترا بجھے چہروں پہ نور آیا حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن پاک کی آیت اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ پڑھی ہے. اللہ رب العزت اس کے مطابق حق سچ کہنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آیت مبارکہ کا جو میں نے تلاوت کی ہے اس کا ترجمہ مفہوم کچھ اس طرح سے بنتا ہے کہ تم بہترین امت ہو, لوگوں کی نفع رسانی کے لیے نکالے گئے ہو, چنے گئے ہو, نیک کام کرتے ہوئے دوسروں کو نیکی کا حکم کرتے ہو, برے کاموں سے بچتے ہوئے دوسروں کو بچنے کا حکم کرتے ہو, اور ایک اللہ پہ ایمان لاتے ہو. اور حدیث مبارکہ جو میں نے پڑھی ہے اس کا ترجمہ مفہوم کچھ اس طرح سے بنتا ہے کہ عقل مند وہ شخص ہے جو مرنے سے پہلے پہلے اپنے مرنے کی تیاری کر لے. وَعَمِلَ لِمَا بَعْدَ الْمَوْتِ, وہ اعمال کرتا ہے جو مرنے کے بعد ہمارے کام آنے والے ہیں. وَالْعَاجِزُ مَنْ أَتْبَعَ نَفْسَهُ, اور بیوقوف ہے وہ شخص جس نے اپنے آپ کو اپنے نفس کے تابع کر دیا, اپنی من چاہی زندگی گزارنے کے لیے اپنے نفس کے تابع کر دیا. وَتَمَنَّى عَلَى اللَّهِ, اور تمنائے اللہ پہ باندھتا ہے. میں آج جس موضوع پر بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ تخلیق انسانیت اور اس کا مقصد ہے, اور کچھ آخر میں نئے سال کے بارے میں تھوڑی سی بات ہوگی. اللہ رب العزت نے کم و بیش جو انسانوں کے اعداد و شمار میں آ چکی ہیں اب تک, وہ 18,000 مخلوقات ہیں, چلنے والی, رینگنے والی, دوڑنے والی, شکار کر کے کھانے والی, صحراؤں میں, دریاؤں میں, سمندروں میں, ہواؤں میں, کم و بیش 18,000 مخلوقات ہیں جو اعداد و شمار میں ہیں, انسان کے علم میں ہیں. اس کے علاوہ نہ جانے کتنی ہوں گی. ان سب کو, سب میں سے بہترین, اعلیٰ و ارفع اللہ رب العزت نے انسان کو بنایا ہے. لہذا اللہ رب العزت نے سورۃ التین میں چار قسمیں کھانے کے بعد یہ فرمایا کہ میں نے انسان کو بہترین سانچے میں ڈھانچا ہے, بہترین بنایا ہے. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, میں نے انسان کو, یہ اللہ رب العزت نے پہلے قسمیں کھائی ہیں زیتون کی, انجیر کی, اور طور سینا کی, پہاڑ کی, اور اس کے بعد مکہ و مدینہ کی. وحاد البلد الامین, اس سے علماء نے لکھا ہے مکہ اور مدینہ دونوں مراد ہیں. اور پھر یہ قسمیں کھانے کے بعد, جو لغت سے ذرا واقف ہیں وہ جانتے ہیں کہ عربی میں لام اور قاف دال زبر قد, یہ دونوں لفظ کسی چیز کی پختگی کو بیان کرنے کے لیے لائے جاتے ہیں. اللہ رب العزت جس بات میں بہت زیادہ پختگی بیان کرنا چاہتے ہیں تو اس میں یہ تحقیق لام اور قد کے ساتھ لاتے ہیں. قسمیں کھانے کے بعد اللہ نے یہ انسان کو فرمایا ہے کہ میں نے اس کو بہترین بنایا ہے, ہر چیز سے اعلیٰ و ارفع بنایا ہے. اور اس کے بعد یہ سارا کا سارا نظر آنے والا نظام اللہ رب العزت نے, جو بھی ہے, لکڑ کا, پتھر کا, شجر کا, حجر کا, جو بھی نظام ہے, یہ اللہ رب العزت نے انسان کے لیے سجایا ہے. انسان کو بہترین بنایا ہے, لیکن اللہ نے اس کو روندے درگاہ نہیں کیا, اس کو بے مہار, شتر بے مہار نہیں چھوڑا کہ جیسے چاہے زندگی گزار کے میرے پاس آ جائے, بلکہ تخلیق انسانیت کا کچھ مقصد ہے.
जहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसकी बार बार तारीफ़ें बयान फरमाई हैं, जगह जगह पे इसका आला अरफा बयान हुआ होना फरमाया है, वहाँ पे इसको थोड़ा सा झंझोड़ा भी है। वो कैसे? सूरत असर के ज़रिए से कि ए इंसान, यहाँ पे सूरत तीन में जो अल्लाह ने इंसान बयान फरमाया है, ये भी मुतलक छोड़ा है। इसमें कोई मुसलमान की, कोई सुलहा की, कोई अम्बिया कराम की, कोई शुहादा की कोई कैद नहीं है कि वो ख़ास उनको ख़ास बनाया है, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर इंसान को ख़ास बनाया है। इसी तरह अल्लाह ने इसका मियार भी ख़ास ही रखा है हर इंसान के लिए, किसी एक उम्मत को, किसी एक आलम दीन को, किसी एक सहाबी को या नेक हस्तियों को ख़ास करके नहीं फरमाया, बल्कि सब के लिए फरमाया। वल असर, ज़माने की कसम खाई, वहाँ पर जो अल्लाह ने जैतून और इंजीर और शहरों की कसम खाई है, उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, उलमा फरमाते हैं ये जो असर के वक़्त की कसम खाई है, ये सब उन सबसे उन पर भारी है। इसमें ज़माना आता है, वो सारी की सारी चीज़ें ज़माने में आती हैं। अल्लाह ने ज़माने की कसम खा के फरमाया है कि इन्नल इंसान लफी खुस्र, सारे के सारे इंसान घाटे में हैं, सारे के सारे इंसान घाटे में हैं। यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान को इस तरफ तवज्जो दिलाना चाहते हैं कि इसकी तैयारी के लिए कुछ मैंने कर रखा है, मतलब जैसे इसको बनाया है अगर वैसे के वैसा मेरे पास आएगा तो ये इसके लिए ठीक नहीं है, बल्कि इसको कुछ मेहनत करनी पड़ेगी। अल्लाह ने कुछ चीज़ें इसके लिए इसकी ज़िंदगी से इस्तिस्ना की हैं, कुछ चीज़ों को बताया है कि अगर इनके मुताबिक आएगा तो मेरे पास कामयाब होके आएगा वरना नाकाम होगा। वो क्या है? इल्लल्लज़ीना आमनु, जो लोग ईमान लाए वो खसारे में नहीं है। पहले सारे के सारे इंसानों को अल्लाह ने बयान फरमा दिया कि खसारे में है, घाटे में है, लेकिन कुछ लोग हैं जो घाटे में नहीं है। कौन कौन से? इल्लल्लज़ीना आमनु, इसमें सारे के सारे ईमान लाने वाले, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ के दायरा इस्लाम में दिल के साथ जो आगे, वो सारे के सारे शामिल हैं। इसके बाद से इसका अमल शुरू होता है। वो क्या है? वह अमीलुस्सालिहात, नेक अमल करना, नेक आमाल करना, वतवासौ बिलहक वतवासौ बिस्सब्र, हक की तलकीन करना और जो भी इस पे परेशानियां आएँ, तकलीफ़ें आएँ, उस पे सब्र करना। इसकी चंद एक मैं मिसालें दे के ये समझाऊँगा कि ये खसारे से वही निकलेगा जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात को और वक्त के नबी को मानेगा। अगर ये चीज़ें किसी के अंदर नहीं हैं तो समझाने वाला चाहे वक्त का नबी ही क्यों ना हो, समझाने वाले वक्त के नबी ही क्यों ना हो, और जिनको समझाया जा रहा है वो चाहे नबी की औलाद या बीवियां ही क्यों ना हो, जब तक खुद इंसान का तलब का जो बर्तन है वो खाली नहीं होगा, खुद समझने की कोशिश नहीं करेगा। इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, जैसे इलामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो ख्याल जिसको आप अपनी हालत के बदलने का। ये इसी आयत का तर्जमा ही उन्होंने शेर में बयान किया है कि जब तक हम खुद अपने आप को हदायत के लिए पेश नहीं करेंगे तो इल्ला कलील, इल्ला माशाल्लाह, हम पे हदायत नहीं उतर सकती। नूह अलैहिस्सलाम का बहुत ही मीठा और प्यारा बोल है जो उन्होंने अपने बेटे को कहा जब कौम को समझाना शुरू किया। इनकी मिसाल अल्लाह ने इसलिए दी है कि अंबिया कराम में से सबसे ज़्यादा जिन्हें उम्रें दी गई हैं उनमें हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हैं, आदम सानी भी इनको कहा जाता है। तो नूह अलैहिस्सलाम को कमोबेश 1150 साल उम्र दी गई, जिसमें एक तखमीने अंदाजे के मुताबिक 950 साल इनका जो था वो उम्मतियों को ला इलाहा इल्लल्लाह नूहुन नजीउल्लाह पढ़ाने में ही लग गया, उनको ईमान सिखाने में ही लग गया। लेकिन 100 से भी कम थे जो ईमान लाने वाले बने। जो ईमान ना लाने वाले थे उस सफ में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी भी थी और इनका बेटा भी था। तो बेटे का वाक्या लिखा है तफसील से, सिर्फ बीवी के बारे में यही है कि उनकी बीवी ना मानने वालों में थी। बेटे का वाक्या लिखा है कि जब बेटे को समझाया, अंदर से तलब का बर्तन खाली नहीं था, तख्लीके इंसानियत को समझे नहीं थे, तो कहा बेटा अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है, मैंने अल्लाह के हुक्म से एक कश्ती बनाई है, एक सफीना तैयार किया है, जो उसमें सवार होने वाले होंगे वो बच जाएंगे ईमान की सूरत में,
वरना सारे अजाब की लगजश में आ जाएंगे, अजाब की लपेट में आ जाएंगे। तो उसने कहा कि मैं फलां पहाड़ पे चढ़ा जाऊंगा, फलां पहाड़ पे चढ़ जाऊंगा और मैं बच जाऊंगा। ऐसा ही हुआ, अजाब शुरू हो गया, बारिशें, बारिश से, तनूर से, वफारत तनूर, पानी नीचे से फटा, ज़मीन से, ऊपर से, हर तरफ से पानी ही पानी। तो ये एक पहाड़ पे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा चढ़ गया, पाँव इनके, पानी इनके टखनों तक, घुटनों तक, नाव तक। अब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम बेटे को किन प्यारे अल्फाज में समझा रहे हैं, वक़ाला या बुनैया कब माना, ऐ मेरे बेटे मेरे साथ सवार हो जा। हत्ता के पानी उनकी दाढ़ी तक पहुंच गया तो फिर भी ना माना, आखिर पानी की लपेट में आ गया। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, या अल्लाह ये मेरी ज़ुर्रियत है, मेरी औलाद है, मैं नबी हूँ, इसको बख्श दीजिए। अल्लाह ने फरमाया कि मैंने ऐ नूह आपसे इसकी बख्शिश का जो हक था, दुआ का हक था, वो भी छीन लिया। नूह अलैहिस्सलाम तफसीर में लिखा है, रो के अर्ज़ करने लगे, या अल्लाह ऐसा मैंने क्या कर दिया कि आपने मेरे बेटे से, मेरे बेटे के लिए मेरी बख्श, जो मैं दुआ करूँ उसका हक भी छीन लिया। अल्लाह ने फरमाया कि जो मेरी नहीं मानेगा, ख्वाह वो नबी की औलाद ही क्यों ना हो, वो कामयाब नहीं हो सकता। जो मेरे अहकाम को नहीं मानेगा वो कामयाब नहीं हो सकता। ऐ नूह सुन लीजिए कि आपकी ज़ुर्रियत में, आपकी औलाद में किसने पैदा किया था, इस बेटे को किसने पैदा किया। नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, या अल्लाह आपने पैदा किया। फरमाया कि फिर मैं ही हूँ जिसने आपकी ज़ुर्रियत से आज इसको निकाल दिया, ये आज से आपका बेटा ही नहीं है। इसके बाद लूत अलैहिस्सलाम की बीवी है, उनका वाक्या भी आता है कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से लूत अलैहिस्सलाम को ये बता दिया गया कि आज रात अजाब आ जाएगा, आपने यूँ करना है कि अंधेर मुँह सुबह तहज्जुद के टाइम अपने उम्मत के जो मानने वाले लोग हैं उनको लेके निकल जाना है, बाकी पीछे आपने मुड़ के नहीं देखना, जो नहीं मानने वाले वो तो आपके साथ आएंगे ही नहीं। अब बीवी थी तो मानना था, उन्होंने ईमान लाने वाली नहीं थी, मानना था, शौहर की बात थी, माननी थी, लेकिन वो बात को ना मानी जो उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से एक इरशाद था कि पीछे मुड़ के नहीं देखना। जैसे ही लूत अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेके जा रहे हैं तो उनकी बीवी ने कहा कि पूरा यकीन जो ना था कि शायद मेरे शौहर झूठी बोल रहे हैं, माज़ अल्लाह, पीछे मुड़ के देखा, जैसे ही पीछे मुड़ के देखा अजाब की लपेट में आ गए। तो ये निस्बतें उस वक़्त हमें बचाएंगी जिस वक्त हम दिल की गहराइयों से ईमान को मानने वाले होंगे। इसके बरक्स इंसान गुनाहों में सारी ज़िंदगी लिथड़ा है, सारी ज़िंदगी गुनाहों में गुजार दी, लेकिन तौबा के दिल से कहे हुए एक कॉल पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके सारे गुनाह माफ़ फरमा देते हैं। हदीस शरीफ में आता है जिसका मफहूम है कि अगर इंसान ऐसा कर ले कि गुनाह कर करके ज़मीन से आसमान तक के खला को भर दे, खुद फिर अल्लाह के हबीब फरमा रहे हैं इंसान ऐसा कर नहीं सकता, अगर ऐसा कर दे या इतने गुनाह कर ले जितने दरियाओं समंदरों के पानी के कतरे हैं, अगरचे इंसान इतना कर नहीं सकता, अगर कर भी ले तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इतने गुनाहों को भी उसके तौबा के, सच्चे दिल से की हुई तौबा के अल्फाज पे माफ़ फरमा देते हैं। इस पर एक वाक़ा याद आ गया, हज़रत दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये उस कबीले के सरदार थे जो बच्चियों को ज़िंदा दरगोर कर दिया करते थे, बच्चियों को ज़िंदा दफन कर दिया करते थे। मदीना मुनव्वरा में आका अलैहिस्सलाम जब तशरीफ़ लाए तो दहिया कल्बी को देखा, ये नहायत खूबसूरत नौजवान थे, बड़े खूबसूरत थे। जब इनको देखा, इनके बारे में मालूम किया तो बताया कि ये फ़लाँ कबीले के सरदार हैं लेकिन मुसलमान नहीं हैं। तो आका अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ फरमाई, दुआ की कि या अल्लाह ये कितना खूबसूरत आपका बंदा है, शाहकार है, क्या ही अच्छा हो कि ये ईमान ले आए और जहन्नम की लपेट से ये खूबसूरत चेहरा बच जाए। तो हुआ यूँ कि सुबह को आका अलैहिस्सलाम के कदमों में हज़रत दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह तआला ईमान के लिए तशरीफ़ ले आए। इससे पहले
उन्होंने आका अलैहिस्सलाम से कुछ सवाल किए, अर्ज़ की या रसूल अल्लाह, नबी करीम रऊफ़ रहीम रहमतुल आलमीन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ईमान लाने के लिए हाज़िर हुआ हूँ, लेकिन मुझे कुछ ख़दशा है, मेरे कुछ ऐसे गुनाह हैं जो जिनके बारे में मुझे कलक है, अफसोस है, पता नहीं वो आपका रब मुझे माफ़ करेगा कि नहीं करेगा। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप अपने उस गुनाह को बयान कीजिए। तो अर्ज़ की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं उस कबीले का सरदार हूँ जो बच्चों को जिंदा, बच्चियों को, बेटियों को जिंदा दरगोर कर देते थे, जिंदा दफन कर देते थे। तो मैंने 70 घरों की बच्चियों को दफन किया है जिंदा। बच्चियां न जाने कितनी हों, 70 घर ऐसे हैं जिनकी बच्चियों को मैंने जिंदा दफन किया है। तो हज़रत जबरील अमीन अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और आका अलैहिस्सलाम को अर्ज़ की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ईमान की हालत में तौबा की जाए तो अल्लाह दहिया कल्बी के इस गुनाह को भी माफ़ फरमा देंगे। आका अलैहिस्सलाम ने यह खुशखबरी हज़रत दहिया कल्बी को रज़ी अल्लाह तआला को बता दी। उसके बाद इन्होंने अर्ज़ किया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसी से मिलता जुलता एक और घिनौना गुनाह है जो मैंने किया है, तो क्या वो भी मेरा माफ़ हो जाएगा? वो आपका रब मुझे यकीन है माफ़ नहीं करेगा, वो बहुत घिनौना है। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नबी मेहरबान हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप अपना गुनाह बयान कीजिए। कहा कि एक मरतबा ऐसा हुआ जब मेरी नई नई शादी हुई, शादी के 3-4 माह बाद मैं कहीं तिजारत की गर्ज से मुझे जाना था, तो मैंने अपनी बीवी को ये नसीहत की कि अगर अल्लाह ने, अल्लाह को तो नहीं मानते, अगर हमारे यहाँ बेटी पैदा हुई तो मेरे वो ज़िंदा नहीं रहनी चाहिए, उसको दफन कर देना, अगर बेटा हुआ तो उसकी परवरिश करना। किस्सा मुख्तसर, हज़रत दहिया कल्बी जब चले गए कुछ 4 या 5 साल के अरसे के बाद घर वापस आए, दरवाजे पे दस्तक दी तो अंदर से खूबसूरत सी बारीक सी बच्चों वाली आवाज़ आई, कौन? हज़रत दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आका अलैहिस्सलाम को ये वाक़या सुना रहे हैं कि मैंने बाहर से कहा कि मैं इस घर का मालिक हूँ, तो अंदर से जो आवाज़ थी उसने कहा कि मैं इस घर के मालिक की बेटी हूँ, आ जाएँ। फरमाते हैं कि जैसे ही मैं घर में दाखिल हुआ तो वो बच्ची मेरी टांग के साथ लिपट गई। मैं थोड़ा अंदर गया, मैंने बीवी से पूछा ये कौन है, तो बीवी ने रोते हुए कहा, दहिया ये तुम्हारी बेटी है। तो कहने लगा कि मैं गुस्से से लाल पीला हो गया और मैंने अपनी बीवी को कहा मैंने तुझे कहा नहीं था कि अगर बेटी पैदा हुई तो उसको ज़िंदा नहीं रखना, उसको दफन कर देना, लेकिन तूने मेरी एक ना मानी और जैसे ही मैं घर में दाखिल हुआ तो इसको देख रहा हूँ, लिहाजा अभी इसको तैयार करो, मैं इसको अभी दफन करने के लिए जा रहा हूँ। फरमाते हैं जो सहाबी ये रवायत करने वाले हैं, ये वाक़या सुन के जो लिखने वाले बताने वाले हैं, उन्होंने कहा कि हज़रत दहिया भी बहुत ज़्यादा रो रहे थे और वाक़या सुना रहे थे और आका अलैहिस्सलाम की आँखों में भी आंसू आ गए, रोना शुरू हो गए। दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह तआला ने वाक़या सुनाते हुए कहा कि वो बेटी नहायत खूबसूरत थी और उसकी प्यारी बातें मेरे दिल को यूँ महसूस हो रही थी कि मैं इसको गले से लगा लूँ, लेकिन मेरे जहन में ये आ रहा था कि मैं कबीले की बहुत सारी बेटियों को दफन कर चुका हूँ तो कबीले वाले मुझे क्या कहेंगे, लिहाजा जब मैं अपनी बेटी को दफन करने के लिए ले जा रहा था तो बीवी मेरी दरवाजे तक मेरी मिन्नत समाजत करते हुए मुझे पकड़ते हुए कि छोड़ दो, मैं इसको छुपा लूँगी, इसके ननिहाल में ले जाऊँगी, किसी तरह भी मैं इसको जवान कर लूँगी, छोड़ दो। तो मैंने उसकी एक ना सुनी, धक्का दिया और उसको छोड़ के चला गया, वो रोती रह गई। माँ का दिल था, बहुत मिन्नत समाजत के बाद भी रोने के अलावा दहिया कल्बी फरमाते हैं कि मेरी बीवी के पल्ले कुछ ना पड़ा तो मैं लेके चला गया। बेटी थोड़ा थोड़ा चली, थक गई तो मैंने कंधे पे बिठा दिया, तो बेटी कभी मेरे मुंह पे यूँ हाथ फेरती है, कभी मुझसे कहती है कि बाबा क्या आप
मेरे लिए खिलौने लेने जा रहे हैं, क्या मुझे आप मेरी नानी अम्मा के घर ले जा रहे हैं, ऐसी बातें करती। मैं हालात से मजबूर था, वो बेटी की बातें मेरा दिल चीर रही थी। मैं सिर्फ यही बात सोच रहा था कि कबीले वाले क्या कहेंगे। आखिर मैं उस जगह पे पहुंचा जहां पे मैंने उसको दफन करना था, तो मैंने उसको एक जगह पे खड़ा कर दिया और कुदाल वगैरह से गड़ा खोदने लगा। गड़ा खोदते खोदते मेरे चेहरे पे गुबार आ गया, आलूदगी आ गई, मिट्टी पड़ गई, पसीना आ गया। तो बेटी ने छोटे से अपने दुपट्टे से मेरा चेहरा साफ़ किया जो उसके गले में था, और साफ़ करते हुए कहा कि बाबा जी आप इतनी मशक्क़त क्यों कर रहे हैं, आप अपने आप को क्यों थका रहे हैं, आपको पसीना आ रहा है, आपका चेहरा चेहरे पे गर्द पड़ रही है, आप छोड़ दें। कह रहे हैं कि मेरे दिल में फिर भी नरमी जो थी वो सिर्फ उस बातों की वजह से सख्ती में बदल रही थी कि कबीले के लोग क्या कहेंगे, मैं उनका सरदार हूँ। आखिरकार मैंने गड़ा खोदा और बेटी को उसके अंदर दफन कर दिया, खड़ा किया, मिट्टी डालने लगा। मिट्टी डालते डालते जब उसको बेटी को आधा मैंने दफन कर दिया, आधी अभी बाहर थी, तो वो मेरी मिन्नतें समाजत करने लगी, रोने लगी कि बाबा कोई बेटियों के साथ भी ऐसा करता है, ऐसा मेरे साथ ना करें, मुझे दफन ना करें। बड़ी मेरी उसने मिन्नतें समाजत की। रावी लिखते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ज़ारो कतार रोने लगे और दहिया कल्बी भी ज़ोर ज़ोर से रोते हुए आका अलैहिस्सलाम ने यूँ हाथ के इशारे से फरमाया कि वाक़े को जारी रखें, सुनाते रहें सुनाते रहें। फरमाते हैं कि जैसे ही मेरी बेटी के गले तक मिट्टी पहुंची, तो मेरी बेटी ने मुझसे तवज्जो हटा ली और ऊपर आसमान की तरफ जैसे अल्लाह उससे कहलवा रहा हो मुंह करके कहा कि या अल्लाह अब उस नबी मेहरबान को भेज दीजिए जो बेटियों की औरतों की इस्मत का पूरा पूरा हक अदा करेंगे। दहिया कल्बी कहते हैं कि ये अल्फाज मुझे अब भी उसके याद हैं। अरबी में उन्होंने तो कहा था, जिसका तर्जमा यही है कि या अल्लाह उस नबी मेहरबान को भेज दीजिए जो बेटियों की औरतों की इस्मत का पूरा पूरा हक अदा करेंगे। कहते हैं कि मैंने उसके बाद मिट्टी डाली और उसको ज़िंदा दफन कर दिया। आका अलैहिस्सलाम रो रहे थे कि जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम हाजिर हुए और कहा कि अगर इतना घिनौना गुनाह करने के बाद भी कोई दायरा इस्लाम में दाखिल हो और सच्चे दिल से तौबा कर ले तो अल्लाह उसका भी गुनाह माफ़ फरमा देते हैं। इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का एक वाक़या लिखा है। एक आदमी नहायत ही गुनाहगार, बहुत ज़्यादा गुनाहगार था, उसने इतने गुनाह कर रखे थे कि बस्ती वाले उससे तंग आ गए, बस्ती वालों ने उसे बस्ती से निकाल दिया। मुख्तसर करता चलूँ, वो जंगलात में चला गया, ना खाने पीने का कोई सामान था, बीमार हुआ, मरने के बिल्कुल करीब हुआ तो दिल में तौबा की, अल्लाह से कुछ बातें की कि या अल्लाह अब और कोई ठिकाना नहीं है, अब सिर्फ और सिर्फ आपकी ज़ात है जो मुझे सहारा दे सकती है, बेशक मैंने अपनी सारी ज़िंदगी गुनाहों में गुजारी है, मुझे माफ़ फरमा दीजिए। इसके बाद उसकी सांसों की डोरी उसके जिस्म से टूट गई, फौत हो गया। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मूसा अलैहिस्सलाम को जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम के ज़रिए से ये इत्तला दी कि मेरा एक दोस्त, एक मेरा परवाना है जो जंगल में फलां जगह पे पड़ा हुआ है, फौत हो गया है, उसकी तजहीज़ो तकफीन का इंतज़ाम करें और जो भी उसके कफन दफन में उसके जनाजे में शिरकत करेगा, सिर्फ उस इंसान की नहीं बल्कि जो भी उसके जनाजे में तजहीज़ो तकफीन में शिरकत करेगा अल्लाह उसकी भी बख्शिश फरमा देंगे। मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ पहुँचे, बस्ती में यह ऐलान हुआ, सारे वहाँ पर पहुँचे, जाके देखा तो वो आदमी था जो बहुत ही गुनाहगार था, जिसको गुनाहों की वजह से दुद्गार दिया गया था, बस्ती से निकाल दिया गया था। वो जब वहाँ पे पहुँचे, देखा, बस्ती वालों ने भी देखा, ये क्या माजरा है, ये तो बहुत गुनाहगार था, और ऐ मूसा आप कह रहे हैं अल्लाह की तरफ से ये पैगाम है जो इसके जनाजे में शिरकत करेगा अल्लाह उसको माफ़ कर देगा, तो ये क्या। तो अल्लाह की तरफ से मूसा अलैहिस्सलाम पर वही आई कि इस बंदे ने आखिरी वक्त में भी मेरे साथ वो सुलह की है, वो तौबा की है, कि अगर ये अपनी तौबा के ज़रिए से पूरी इंसानियत की भी तौबा करता तो मैं सबको माफ़ कर देता। अल्लाह की ज़ात ऐसी मेहरबान और माफ़ करने वाली ज़ात है। तख्लीक़ इंसानियत का मकसद अपने आप को बनाना है और इसके लिए बेहतरीन मायार जिसको हम देख सकते हैं वो आका अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी है
और कुरान पाक की तालीमात हैं। कुरान पाक ने हर जगह पे हमें जहाँ भी जिस मोड़ पे भी हमारी ज़िंदगी जिधर को भी जाएगी उसको सही रुख दिया है। कहीं पे फरमाया वला यग्तब बादुकुम बादा, तुम में से बाद की गीबत ना करे। अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहम अखीही मैतन फकरहतुमू, क्या तुम में से ये कोई बर्दाश्त करता है कि वो अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाए। वत्तकुल्लाह फकरहतुमू, तुम इसको नापसंद समझते हो। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो। ठीक है, ये हमें अच्छे अखलाक दिए कि कोई किसी की गीबत ना करे। और वालदैन का वबिल वालिदैन एहसाना इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबर, कि जब तुम्हारे वालदैन तुम्हारे पास हों उनके साथ हुस्न सुलूक करो, उनमें से दोनों में दोनों या दोनों में से एक बुढ़ापे को पहुंच जाए तो उनको फला तकुल्लाहुमा उफ़, ये मुफस्सिरीन ने लिखा है। इससे बेजारी का हल्का लफ्ज़ कोई लुगत में है ही नहीं। जैसे पंजाबी में सबसे कराहत का लफ्ज़ बुरा लफ्ज़ ये है, इसी तरह अरबी में उफ़ है। उर्दू में भी इसका तर्जमा उफ़ ही बनता है कि अपने वालिदैन को उफ़ तक ना करो। ये अच्छे अखलाक सिखाए हैं। और इसी तरह बेटियों के बारे में भी आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो दो बेटियों की परवरिश कर ले और उनके लिए अच्छा घर देख के जब उनका वक्त आ जाए उनकी शादी कर दे तो जन्नत उनके लिए लिख दी गई। सहाबी ने अर्ज़ किया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसकी एक बेटी हो। फरमाया अगर एक ही बेटी है उसके साथ ये सलूक कर देगा तो उसके लिए भी जन्नत लिख दी गई। ये अच्छे अखलाक हैं, मुआशरत है जो इस्लाम के ज़रिए से तख्लीक इंसानियत का मकसद बनी है। अब हम इस पर अमल करेंगे तो अल्लाह हमारी दुनिया भी बना देंगे, आखिरत भी बना देंगे। आज ये शमसी साल में इसवी साल में 2021 का पहला दिन है, जुमातुल मुबारक का पहला दिन है, यकम तारीख है। तो इसमें बाद लोगों ने इस चीज़ को इतना खींचा कि जैसे इसवी साल से शमसी साल से नफरत ही हो जाए, और बाद ने इस साल को इतना ज़्यादा इसकी कंपेन की, इतना ज़्यादा इसको फैलाया कि लगवियात में पड़ गए, इसको मनाने में शुरू हो गए। तो ऐसा नहीं है, इस्लाम एतदाल का रास्ता है। ना ही तो ये फरावानी देता है किसी चीज़ में, गुनाहों में किसी चीज़ में भी, और ना ही ये सुकेड़ता है कि बहुत ही तंगी की ज़िंदगी देता है, ऐसा नहीं है। इस्लाम ने बहुत ही खुशनुमा खूबसूरत ज़िंदगी दी है। तो ये जैसे तीन तरह के तकरीबन कैलेंडर राइज हैं हमारे यहाँ, एक जो पंजाबी है जिसे सावन बादों वगैरह कहते हैं, उसका 2077 चल रहा है, और दूसरा ये ईसवी है जिसे शमसी साल भी कहा जाता है, इसका 2021 है, और तीसरा है जो हिजरी या कमरी साल जिसे कहा जाता है वो 1442 है। तो 2021 का ये पहला दिन है। अब इसमें इसको बुरा नहीं कहा जा सकता, क्यों कि जैसे रमज़ान और हज और मुहर्रम ये महीने कमरी साल के साथ रिलेटेड हैं, जुड़े हुए हैं, तो इसी तरह ये जो कैलेंडर नमाज़ों के औकात का है पाकिस्तान में जो राइज है ये कमरी साल शमसी साल के साथ है, ईसवी साल के साथ है, इसको बुरा भी नहीं कहना चाहिए। ये शुरू कहाँ से हुआ था? अब जैसे मैंने शुरू में अर्ज़ की कि अगर हमारा इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना ज़िंदगी में चल रहा है तो हम कामयाब हैं। कोई भी अमल है, दुनियावी अमल भी जिसे हम दुनियावी अमल कहते हैं, रोज़ी कमाना है, कुछ भी है, अगर वो हमारा इस्लाम के मुताबिक है तो हमारी कामयाबी का ज़रिया है, नहीं तो नाकामी है। तो ये शुरू कहाँ से हुआ था? ये बरतानिया का एक नेवी जब शुरू हुई, ये पानियों की फोर्स जब शुरू हुई, तो बरतानिया में 2019 की दिहाई, पहली दिहाई में ये शुरू हुई थी। तो इनका सफ़र समंदरों में रहता था, कश्तियों में, समंदरों में, तो ये लोग बोर हो जाते थे, ईसाई थे, गैर मुस्लिम थे, बोर हो जाते थे। तो इन्होंने ये बर्थडे मनाना शुरू किया, पैदाइशों के दिन को अपने मनाना शुरू किया, जब उससे भी बोरिंग होना शुरू हो गई तो इन्होंने अपने घर वालों को, अपने बच्चे बीवियों के बर्थडे को मनाना शुरू किया। तो इसके बाद जब ये भी ख़त्म हो गए, साल अभी बाकी रहे, तो इन्होंने फिर उसके बाद अपने कुत्तों की बिल्लियों के दिनों को मनाना शुरू कर दिया। तो ऐसे ही साल ख़त्म होने के करीब हुआ तो उनमें से एक ने कहा कि साल ख़त्म होने को है, नया साल आएगा, हम उसका जश्न मनाएंगे। बोरिंग बहुत ज़्यादा हुई, लिहाजा जब 31 तारीख दिसंबर की हुई तो इन लोगों ने क्या किया, कुछ वहाँ पे चरागाह की कोई
रोशनियाँ की वहीं पे कश्तियों में, जो भी वो समंदर के ऊपर चलने के लिए जहाज़ थे, कश्तियाँ थी। और इस रात को 12 बजे टाइम जब हुआ तो इस रात को उन्होंने मनाया और इसकी खुशी का इजहार किया। जब अगला साल हुआ तो उससे भी ज़्यादा धूमधाम के साथ मनाया और ये चलते चलते तरीका राइज हो गया। और अल्लाह माफ़ फरमाए, अल्लाह हमें महफूज फरमाए, ये चलता चलता आज हमारे मुसलमानों में भी आ गया। तो ये इसको मनाना इस तरह नहीं है, बल्कि उलमा ने जो तरीका लिखा है कि साल के आखिर में क्या होना चाहिए, मुहासबा होना चाहिए, जो गुनाह हो गए उससे तौबा होनी चाहिए, जो नेकियां की उसमें तरक्की होनी चाहिए। अगर हमारी ज़िंदगी इस तरह होगी तो अल्लाह हमें दुनिया में भी कामयाब फरमाएंगे, आखरत में भी कामयाब फरमाएंगे। सदबार बदी कर दी, दे दी समरशरा, नेकी चे बदी के यकबार न कर दी। गुफ्ती के बेपैरी चो रसम तोबा कनम, तो तरसम के जवान अभी बेपैरी न रहसी। ये हजरत अपना फारसी के शायर हैं बहुत बड़े, उन्होंने लिखा है कि क्या फ़ायदा तुम्हारा कि जवानी में ही तोबा ना की, बुढ़ापा आने पे तो कहता है तोबा कर ले, पता नहीं बुढ़ापे तक पहुंच सकेगा या ना पहुंच सके। तो लिहाजा साल का ये पहला दिन है, पिछले साल के गुनाहों पे सारी ज़िंदगी के पे तोबा हो और अगले साल के लिए अच्छे अच्छे नेकियों के अजायम हों। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआगो हूँ, जो कुछ कहा सुना गया अमल की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।